Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Dear students, now we move to our next lecture, which is lecture number 18, Continuity of the Phylogeny and Systematics. So like we were discussing before, that phylogeny and systematics, in this course particularly, we are interested to construct a very big phylogenetic tree representing the ancestral relationship between all the species on the earth that ever existed here or alive today. So before we start constructing that tree, like I mentioned in previous two lectures, we need to understand several basic things or basic concepts we must understand so that we can understand how the tree is built and what does it mean, what problems are there, and how to interpret that tree. पिछले लेक्चर में हम बात कर रहे थे कि जो स्टोरी ऑफ लाइफ है, आई मीन स्टोरी ऑफ लाइफ, बाय सेइंग स्टोरी ऑफ लाइफ मीन्स द फाइलोजेनेटिक ट्री, इट इज इनकम्प्लीट इफ वी डू इट बेस्ड ऑन द फॉसिल रिकॉर्ड ओनली. आई एक्सप्लेन द रीजंस दैट मोस्ट ऑफ द फॉसिल रिकॉर्ड वी हैव टुडे इज जस्ट फ्रैक्शन ऑफ द स्पीशीज, the information of the species that ever existed on the earth, because a lot of the species or their biological remains could not be preserved in the rocks or could not be fossilized and were entirely degraded and transformed into their compositional elements, so they could not be preserved. And other than this, there is a major, bigger portion of the fossil records which is fossilized or preserved, but we are unable to access it. Actually, it is not simple to access the fossil record. Like I told yesterday, ke Faisalabad city mein agar kisi bahut sari jagahon par agar koi niche fossil record hai, to hum, I think it will be almost impossible to access it ever. Aur agar Faisalabad city se bahar kisi, आपने मोहनजोदड़ो हड़प्पा में आपको लगता है कि वहाँ कोई फॉसिल रैकेट होगा नीचे, तो हम उसको भी कोई क्रेन बुलडोजर ला के सिंपली उसकी खुदाई नहीं शुरू कर सकते. आपको अगर हम करेंगे तो वो जो प्रिजर्व चीज़ें हैं वो टूट जाएंगी, आई मीन वो हमें कोई इन्फॉर्मेशन नहीं देंगी, विल बी वेस्टेज. तो इसके लिए बड़ी मेहनत से, बड़ा हाई टेक चीज़ों से पहले एनालाइज करना पड़ता है कि देयर इज़ समथिंग एंड देन वी डू दैट डिगिंग वेरी केयरफुली, राइट. तो ये इट्स नॉट ईजी एक्चुअली. और दूसरी बात ये कि देर आर अदर बिगर प्रॉब्लम्स टू स्टडी, दैट रिस्पॉन्सिबिलिटीज लाइज ऑन द शोल्डर्स ऑफ द साइंटिस्ट. देर आर अदर बिगर प्रॉब्लम्स देन स्टडिंग द एवोल्यूशन. फॉर एग्जाम्पल, रिसेंटली वी हैव द COVID-19 पेंडेमिक एंड वी हैव फूड सिक्योरिटी इशूज एंड वी हैव टू फाइट अगेंस्ट द terrorism, and we have many other economic problems. Even the most resourceful countries like Germany, Japan, China, and Scandinavians, they do not have that much money to spend billions of dollars on studying evolution. So that's why it is not the top priority to study the evolution. So ek reason ye bhi hai ke there is not much advancement and there's not much hi-fi हाईटेक इक्विपमेंट्स, ठीक है, जिस तरह से क्विकली हम टेलीकॉम इंडस्ट्री में या मेडिसिन में देख रहे हैं कि तेज़ी से एडवांसमेंट्स हो रही, तो इसमें नहीं हो रही. उसकी एक रीज़न ये भी है कि किसी के पास इतने, किसी कंट्री के पास रिसोर्सेज नहीं है कि हम इस पर लगाना शुरू कर दें, राइट. तो खैर, इसलिए हमारे पास ऐसी हाई फाई और टेक्नोलॉजी भी नहीं हम डेवेल्प कर सके कि हम स्क्रीन कर लें कि जो सब सर्फेस फॉसिलाइज्ड मटीरियल्स हैं वो कहाँ पर हैं और हाउ टू एक्सेस इट, ठीक है, ओके. They damn care about this. So there are different sources of the information that we use, all that information or data to analyze the relationship between the living and the dead species. So if we do it, so we call it, we are doing it systematically. So this is what systematics does. Systematics, I mean, using the data from multiple sources to classify the organisms into groups and subgroups, right? तो अगर living का करना हो तो हम उसे taxonomy कहते हैं. अगर मतलब dead को भी साथ शामिल करें, that is the interest of the evolutionary biologist, तो वो फिर और थोड़ा मुश्किल हो जाता है.
फॉर एग्जाम्पल अगर लिविंग को क्लासीफाई करना हो तो फॉसिल रिकॉर्ड की जरूरत नहीं है, और फॉसिल रिकॉर्ड एक बिगर इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन सोर्स है और वो इनकम्प्लीट है, तो जब हम उसको शामिल करते हैं तो मुश्किल हो जाता है। तो जियोलॉजिकल टाइम को हमें टैक्सोनॉमी करते वक्त ज़रूरत नहीं पड़ती, लेकिन अगर हम टैक्सोनॉमी करना चाहें एवोल्यूशनरी पॉइंट ऑफ व्यू से तो फिर जियोलॉजिकल टाइम भी हमें शामिल करना पड़ता है, राइट। तो देयर इज़ अनदर बिगर वेरी इंपॉर्टेंट सोर्स जो रिसेंटली हमने डेवलप किया, वो है मोलेकुलर डेटा को यूज़ करना। तो मोलेकुलर डेटा में हम डीएनए और प्रोटीन सीक्वेंसेस को इंक्लूड करते हैं टू establish the phylogeny, to establish the relationship between the living and the dead species. That's why we call it molecular evolution. तो मैंने अब पिछले 16-17 लेक्चर में और अभी भी ये कोशिश कर रहा हूँ कि आपको पहले समझ आए कि evolution क्या है, किस तरह से होती है, ताकि आप molecular evolution को समझ सकें, right? कि how to study the evolution using molecular data. So first we must understand what evolution is and how it happens, right? तो कंपैरेटिव एनाटॉमी एक अनदर सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन है कि हमें जो लिविंग और डेड ऑर्गेनिजम्स हैं, जब हमें उनका फॉसिल रिकॉर्ड मिलता है तो हम उसको उसकी जो एनाटॉमी है, उसके जो स्ट्रक्चर्स हैं डिफरेंट तरह के, उनको कंपेयर कर सकें। इसके अलावा फॉसिल रिकॉर्ड, जियोलॉजिकल टाइम, मोलेक्युलर डेटा और कंपैरेटिव एनाटॉमी से जो हमें डेटा मिलता है, इसके अलावा भी दूसरे कई सोर्सेज हैं जिनसे हमें डेटा मिल सकता है। फॉर एग्जाम्पल कोई बायोकेमिकल ऐसे हो सकते हैं, यानी उसकी बायोकेमिस्ट्री हम स्टडी कर सकते हैं, कि कंपोजिशन को स्टडी कर सकते हैं, जैसे कि मिलर ने अपना जो फर्स्ट एक्सपेरिमेंट था, आई मीन ही वॉज प्रीटी इंटरेस्टेड टू स्टडी दैट हाउ ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स वर फर्स्ट इवॉल्व, तो दैट वॉज स्टडिंग द केमिकल नेचर ऑफ द मॉलिक्यूल्स विच वर प्रोड्यूस्ड ऑन अर्थ ड्यूरिंग द अर्ली अर्थ इन्वायरमेंट। तो उसने उस चीज़ को लिंक किया कि ये ऐसे हुआ होगा, एंड दैट्स हाउ द होल स्टोरी स्टार्टेड। तो इस तरह से हमारे पास दूसरे सोर्सेज भी हैं। मैंने आपको पीछे एक फुटप्रिंट दिखाया था फॉसिल रिकॉर्ड में, कि एक बर्ड के पांव के निशान थे, तो वो कोई फॉसिल रिकॉर्ड नहीं था, ना उसमें कोई डीएनए था, ना कोई एनाटॉमी थी, ना ही कोई, आई मीन देयर वर नो स्ट्रक्चर, इट वाज जस्ट एन इम्प्रिंट। तो उस इम्प्रिंट से हम बहुत सारी चीज़ें सर्च कर सकते हैं कि यानी उस सॉइल से कि हाउ ओल्ड दैट सॉइल इज, और फिर वहाँ से हमें पता चलता है कि ये बर्ड का साइज कितना था, ये चलता कैसे था, और ये उसके प्रेडेटर था कि या दूसरा ओमनिवोरस था या वेजिटेरियन था क्या। तो इस तरह की बहुत सारी इंफॉर्मेशन हमें से मिल जाती है, और लेटर हुई लिंक दैट इंफॉर्मेशन विद द फॉसिल रिकॉर्ड, विद द मोलेक्युलर डेटा एंड विद द एनाटॉमी ऑफ द सेम बर्ड। अगर हमें कोई फॉसिल रिकॉर्ड मिलेगा तो हमें यानी उसके जो लेग्स के कोई फॉसिल मिल जाता है, हमें फौरन पता चल जाएगा कि ये उस बर्ड के जिसका हमने ये सेम ओल्ड था, और ये इसकी बोन्स हैं और वो उसका इम्प्रिंट है। तो हम उससे फिर उस इंफॉर्मेशन को दोनों को कंबाइन कर लेंगे। दिस इज कॉल्ड सिस्टमैटिक्स, सिस्टमैटिकली डूइंग थिंग्स, राइट। तो इस स्लाइड पे आप एक देख रहे हैं कि मैंने लिखी है स्टेटमेंट, ट्रेसिंग अ फाइलोजेनेटिक ट्री, ट्रेसिंग अ फाइलोजेनेटिक ट्री बेस्ड ऑन द रियल डेटा फ्रॉम द फॉसिल रिकॉर्ड और अदर सोर्सेज लाइक जियोलॉजिकल टाइम और फ्रॉम मोलेक्युलर सोर्सेज और सम कंपैरेटिव एनाटॉमी एंड अदर्स, इट इज़ अ वेरी लॉन्ग स्टोरी टू बिल्ड द ट्री। इट टेक्स डेकेड्स और इवन मोर देन दैट टाइम टू गेट दैट इंफॉर्मेशन टू फाइनली कंस्ट्रक्ट द ट्री। तो पिछले 200-300 साल की जो एफर्ट है उससे जो हमें अब तक ट्री कंस्ट्रक्ट किए हैं, और अभी थोड़ा बेहतर हुआ क्योंकि मोलेक्युलर डेटा जो है वो हमने जीनोम सीक्वेंसिंग से और दूसरे कुछ मार्कर जीन से, हम आगे जाके उनको पढ़ेंगे कि कौन कौन से मोलेक्युलर डेटा के सोर्सेज होते हैं। तो बहरहाल इसमें आई वाज सेइंग इट इज़ वेरी लॉन्ग स्टोरी, एंड बिफोर वी ट्रेस दैट ट्री वी नीड टू अंडरस्टैंड सेवरल थिंग्स। तो उसमें से कुछ बेसिक कंसेप्ट हमने कुछ पीछे पढ़े हैं, तो कुछ आगे मैं आपको बताना चाहता हूँ, कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं थोड़ी देर पहले एक वर्ड बोला टैक्सोनॉमी, तो टैक्सोनॉमी क्या है, टैक्सोन क्या है? तो टैक्सोनॉमी क्या है कि इट इज़ द हायरार्किकल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन, कि हम फॉर एग्जाम्पल एक आपने पीछे पढ़ा एफ एस सी में भी कि किंगडम होती है जी, किंगडम एनिमेलिया है, उसके बाद आगे उसके अंदर फाइलम होता है, फिर क्लास होती है, फिर ऑर्डर होता है, फिर फैमिली है, फिर जीनस होता है, फिर आगे स्पीशीज होती हैं, राइट। तो ये हायरार्किकली जब हम ऑर्गेनाइज करते हैं चीज़ों को, तो इसको हम कहते हैं डूइंग टैक्सोनॉमी। तो यूजुअली जब हम टैक्सोनॉमिक क्लासिफिकेशन करते हैं, तो टैक्सोनॉमिक में हम ये देखते हैं कि इस फॉर एग्जाम्पल वी कंपेयर द ऑर्गेनिजम्स, आई मीन अगर मैं आपको एग्जाम्पल ऐसे दूं कि अगर हम किसी अननोन डेजर्ट में निकल जाएं और वहाँ हमें डिफरेंट किस्म के एनिमल्स मिल जाएं, हम आपको ऐसे एनिमल्स मिले जो आपने पहले कभी नहीं देखे, तो जस्ट बाय लुकिंग एट दैट एनिमल, तो आपके द फर्स्ट थिंग यू कम इन इट कम इट कम्स इनटू योर माइंड कि ये
एक बहुत बड़ा बर्ड है, या आप कहेंगे जी मैंने एक डॉग देखा बड़ा, बहुत बड़ा डॉग था, या मैंने एक देखा कि भैंस थी, बहुत बड़ी भैंस थी, या छोटी सी भैंस थी, डॉग के साइज़ की भैंस थी, आप उसको क्यों कह रहे हैं भैंस अगर वो डॉग के साइज़ की थी? क्योंकि यू हैव डेटाबेस इन योर माइंड अबाउट द बैफलो, अबाउट द अदर बर्ड्स एंड ऑल अदर ऑर्गेनिजम्स, जो आपके डेटाबेस है. तो व्हेन यू लुक एट दैट्स डॉग लाइक, आई मीन डॉग साइज्ड एनिमल व्हिच लुक to you like a buffalo, because how it looked to you like a buffalo, because it had several similarities with the buffalo, the big buffalo you have in your mind. तो ये आपने क्या किया, आपने similarities की बुनियाद पर आपने उसके skin color को देखा होगा, उसके eyes को देखा होगा, उसके body structure को, general को देख के आपने बहुत सारी similarities उसमें ढूंढी. सिर्फ एक चीज़ similar नहीं थी, क्या डिफरेंस था उसमें, साइज डिफरेंट था, साइज भैंस जैसा नहीं था, वो डॉग जैसा था. तो यू सेड इट इज वर्थ, इट वाज डॉग साइज्ड तो बफलो, राइट. तो ये आपने क्या किया, क्लासिफाई कर दिया उसको बेस्ड ऑन द सिमिलैरिटीज, ठीक है. तो टैक्सोनॉमी में हम क्या करते हैं, मोर सिमिलर कैरेक्टर्स, मोर सिमिलर फीचर्स, वी पुट दोज ऑर्गेनिजम्स टुगेदर इन वन ग्रुप, राइट, एंड मोर डिफरेंट characters and we put them on the other group. So based on similarities and differences, we keep putting them, different organisms into different groups, right? तो ये हम इसको taxonomy कहते हैं. अब taxon क्या है, कोई भी जो classification का आपका level है उसको हम taxon कहते हैं, right? Taxon is singular, और इसको plural बनेंगे तो वो taxa हो जाता है, taxa, right? अब देखें species हम आप देख करते हैं, for example हम जो homo sapiens, homo जीनस है और सेपियन जिसकी स्पीशी है, तो देर वर अदर स्पीशीज टू, तो वो जो स्पीशीज़ हैं हम उसको कहते हैं कि ये एक टैक्सा, टैक्सा एक लेवल है क्लासिफिकेशन का, स्पीशीज भी टैक्सा है. अगर आप जीनस जेंड्रा जो हैं उनको कंपेयर करना शुरू कर देंगे तो उसको भी आप कहेंगे कि ये टैक्सा है, राइट. अगर आप ऑर्डर को कंपेयर करना शुरू कर देंगे, फैमिलीज को कंपेयर करना शुरू कर देंगे तो उसको भी आप टैक्सा ही कहेंगे. मतलब एनी लेवल ऑफ क्लासिफिकेशन इज अ टैक्सॉन, राइट. ओके, ये देखें फॉर एग्जांपल इसमें जो ये टाइगर है, इसके जो बायनोमियल सिस्टम राइट साइड पर देख लें, फॉर एग्जांपल लिखा है कि पैंथ्रा पार्डस और पैंथ्रा लियो और पैंथ्रा टाइग्रस. अब जो लेपर्ड जो है उसको हम कह रहे हैं पैंथ्रा पार्डस, और लाइन जो है उसको हम कह रहे हैं पैंथ्रा लियो, और जो टाइगर है उसको हम कह रहे हैं पैंथ्रा टाइग्रस. सो दे बिलोंग टू वन जीनस. नाउ लुक एट द लेपर्ड एंड द टाइगर. बहुत सारे लोगों को तो पता ही नहीं है कि लेपर्ड और टाइगर में क्या फ़र्क होता है. अभी आप में से जिसको नहीं पता वो ज़रा गूगल करें, ठीक है, कि कैसे आप पहचानते हैं लेपर्ड को और टाइगर को, राइट. तो अब देख के ही हमें पता चल गया कि दे आर क्लोज रिलेटेड. अब आपको क्यों नहीं पता डिफरेंस लेपर्ड और टाइगर का, बहुत सारे बच्चों को नहीं पता, उसकी वजह ये कि उनके अंदर बहुत सारी सिमिलैरिटीज़ ऐसी हैं कि हम उनको डिफ्रेंशिएट नहीं कर पा रहे. तो वो जो बहुत सारी सिमिलैरिटीज़ हैं ना, उनकी वजह से दे आर वन जीनस, दे बिलोंग टू द सेम जीनस पैंथ्रा. तो इनका जीनस सेम है तो पीछे चले जाएंगे तो उनकी फिर जो है ना फैमिली भी सेम होगी, ऊपर चले जाएंगे तो ऑर्डर भी सेम होगा, क्लास भी सेम होगी, राइट. तो फिर फाइनली ऑफकोर्स दे आर इन द फाइलम एनिमेलिया, किंगडम एनिमेलिया, सॉरी. तो इस तरह से हम इसको क्लासिफाई करते हैं. तो ये जो हायरार्किकल क्लासिफिकेशन है, डूइंग दिस इज कॉल्ड टैक्सोनॉमिक या टैक्सोनॉमी, और इसमें ईच लेवल इज अ टैक्सॉन. क्लासिफ स्पीशीज भी टैक्सॉन है, मतलब टैक्सॉन इज जनरल टर्म व्हिच मींस अ ग्रुप, अ क्लासिफाइड ग्रुप, राइट. ओके, तो अब जो अपनी क्लासिफिकेशन है, मींस जो टैक्सोनॉमी है, इसका और फाइलोजनी का आपस में क्या ताल्लुक है. अभी आपने पीछे ट्री देखा इस स्लाइड में, हम इसमें बता रहे हैं कि ये जो यूकेरिया, इससे जो टाइगर है, इसकी जो डोमेन है लाइफ की, आपको पता तीन बड़ी डोमेन्स हैं, प्रोकैरियोट्स, आर्किया और यूकेरिया. तो इनकी ये किस डोमेन में, यूकेरिया में. यूकेरिया में आगे फिर डिफरेंट किंगडम्स हैं, आपको पता है एनिमेलिया है, प्लांटी है, फंजाई है, राइट. तो ये एनिमेलिया किंगडम में आते हैं, उसके बाद फिर उस फाइलम, उसका कॉर्डेटा है, फिर क्लास मैमेलिया है, फिर ऑर्डर में आगे वो इट बिलोंग्स टू द कॉर्निवोरस, और फैमिली इसकी फिलिडी है, और फिर जीनस पैंथ्रा है, और फिर आगे उसकी स्पीशीज है. स्पीशीज कौन सी है, पैंथ्रा पार्डस, इट्स अ लेपर्ड, द पिक्चर यू आर लुकिंग एट, इट्स लेपर्ड. ओके, तो इसमें हम ये नहीं बता रहे, इस क्लासिफिकेशन में, ये जो हायरार्किकल क्लासिफिकेशन हमने की है ना, ये टैक्सोनॉमी है, इसमें हम ये नहीं बता रहे
एनिमेलिया में जो किंगडम एनिमेलिया है उसके अंदर बहुत सारे फाइलम हैं, आपने पढ़ा है पीछे 10-12 फाइलम हैं, ठीक है। वो जो डिफरेंट फाइलम्स थे वो किंगडम एनिमेलिया में कब इवॉल्व हुए थे, राइट। अब वो जो कॉर्डेटा फाइलम है, फॉर एग्जाम्पल उसके अंदर अगर 10 फाइलम है तो हर फाइलम के अंदर बहुत सारी क्लासेस हैं, तो वो जो बहुत सारी क्लासेस हैं वो उस फाइलम में कब इवॉल्व हुई थी, आई मीन व्हेन, हाउ लॉन्ग एगो, ये इसमें इंफॉर्मेशन नहीं है। तो हम इसमें ये इंफॉर्मेशन भी डालना चाहते हैं, राइट। जब आप ये इंफॉर्मेशन इसमें डालेंगे ना, और दूसरी बात, वो जो फॉर एग्जाम्पल एक जो क्लास मेमेलिया है और दूसरी तरफ एक क्लास एवियन है बर्ड्स की जो है, या क्लास इंसेक्टा है, इंसेक्टा बर्ड्स और मेमेलिया जो क्लास हैं, राइट, या दूसरे जो वर्टिब्रेट्स की क्लासेस हैं, वो आपस में एक दूसरे की क्या लगती हैं, उनका आपस में क्या रिलेशनशिप है और वो कब इवॉल्व हुए थे, ठीक है। दो चीज़ें हैं कि कौन किसका क्या लगता है, ये इस ट्री में नहीं, हम ये जो इस वक्त आप हायरार्किकल क्लासिफिकेशन देख रहे हैं इसमें ये इन्फॉर्मेशन नहीं है, और ना ही इसमें ये इन्फॉर्मेशन है कि ये कब इवॉल्व हुआ था, इससे कब, हाउ लॉन्ग, राइट। तो ये चीज़ जब हमें डालनी होती है ना, तो फिर हम उसको कहते हैं कि ये फाइलोजनी है, ठीक है। तो फाइलोजनी में, फाइलोजनी भी उसकी दो तरह की हम आगे जाके देखते हैं उसको, तो इसमें यानी हायरार्किकल क्लासिफिकेशन में, मतलब क्लासिफिकेशन तो इंक्लूड होगी जब आप फाइलोजनी करेंगे, फाइलोजेनिक ट्री बनाएंगे, तो उसमें क्लासिफिकेशन ऑटोमेटिकली इंक्लूड होगी, राइट, क्योंकि पेरेंट से मतलब एक फाइलम को ही आप आगे उसको कंपेयर करेंगे, लेकिन उसमें साथ ये भी होगा कि इस फाइलम की जो डिफरेंट क्लासेस थी वो इसमें कब इवॉल्व हुई और इसमें कौन किसका क्या लगता है, किसका किससे क्या रिलेशनशिप है, कौन इंसेस्ट्रल, किन दो जो जीनस हैं, कौन से दो जीनस जो हैं उनकी पीछे जो फैमिली है वो सेम है, और वो कब इवॉल्व हुई थी, इसमें कितना टाइम लगा था, और इसमें कौन कौन से इनके इंसेस्टर्स सेम थे, किस किस जीनस के, किस किस स्पीशी के इंसेस्टर पीछे सेम थे, या किस किस ऑर्डर के पीछे इंसेस्टर सेम थे। तो हम स्पीशी की बात कर रहे हैं, तो फिर हम जनरली यानी अगर मैं सारी स्टेटमेंट को एक सेंटेंस में कहूँ तो मैं कहूँगा हम ये देखना चाहते हैं कि किस टैक्सॉन के पीछे इंसेस्टर सेम थे। अब यहाँ टैक्सॉन से मुराद क्या है, स्पीशीज भी हो सकती हैं, ठीक है, जीनस भी हो सकते हैं, फैमिली भी हो सकती है, तो दैट्स व्हाट बाय वी मीन बाय टैक्सॉन। टैक्सॉन इज जस्ट अ ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिजम्स, एंड व्हाई यू ग्रुप देम टुगेदर, बिकॉज दे हैव सिमिलैरिटीज, राइट। तो दैट इज द आई मीन क्लासिफिकेशन और टैक्सोनॉमी और सिस्टमैटिक क्लासिफिकेशन इज द पार्ट ऑफ फाइलोजेनेटिक्स, बट देर आर अदर थिंग्स वाइल वी डू द फाइलोजनी। दो चीज़ें मैंने आपको बताया कि हमने ये भी देखना है कौन किसका क्या लगता है, कौन किससे निकला और कब, ठीक है, ये दोनों इन्फॉर्मेशन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। ओके, तो सोर्सेज ऑफ इंफॉर्मेशन की हम बात कर रहे थे पीछे, एक हमने सोर्स की बात की मोलेक्युलर डेटा, तो मैंने बताया आपके कि इसमें DNA और प्रोटीन सीक्वेंस बेस्ड। तो जो जनरल जो क्लासिफिकेशन करने वाले लोग हैं, बहुत सारे उन्होंने क्लासिफिकेशन के सिस्टम डेवलप किए हुए हैं, बहुत सारे मैनुअल्स डेवलप किए हुए हैं, जैसे मैं बता रहा था कि वाई यू ग्रुप डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स इनटू वन ग्रुप बिकॉज दे हैड सिमिलैरिटीज। तो इफ सिमिलैरिटीज आर बेस्ड ऑन एम्ब्रियोलॉजी, एनाटॉमी और फिजिकल और अदर्स फिजियोलॉजिकल, तो आप उसको हम कहते हैं कि ये सिस्टमेटिक है बेस्ड ऑन अदर्स। लेकिन इफ द सिमिलैरिटीज, इफ यू लुक इनटू द सिमिलैरिटीज बेस्ड ऑन देयर DNA एंड प्रोटीन सीक्वेंसेस, तो यू आर यूजिंग मोलेक्युलर डेटा, तो दिस इज कॉल्ड मोलेक्युलर फाइलोजेनेटिक्स, राइट। मोलेक्युलर फाइलोजेनेटिक्स की खास बात यह है कि इसमें हम फॉर एग्जाम्पल जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म हैं बहुत सारे, हम उनको आपस में कंपेयर नहीं कर सकते, हमें उनकी कोई इतने मतलब दे डू नॉट हैव बोन्स, दे डू नॉट हैव वेरी डिस्टिंक्टिव एनाटॉमिकल डिफरेंसेस, हार्ड टू डिस्टिंग्विश एटलीस्ट, राइट। इवन आई मीन इफ अगर आप माइक्रोबायोलॉजिस्ट नहीं है तो आपको ये भी नहीं पता चलेगा कि ये बैक्टीरिया है कि फंजाई, हालांकि बैक्टीरिया एक अलग सेपरेट किंगडम है और फंजाई इज अनदर किंगडम, आई मीन दे आर वेरी डिफरेंट फ्रॉम ईच अदर, लेकिन आपको शायद देख के ना पता चले कि ये फंगस है, ये कि बैक्टीरिया है, राइट। तो इतने कि एक एक्सपर्ट तो ऑफकोर्स कर सकता है, लेकिन यूजली आम आई मीन एक जो स्टार्ट पे माइक्रोबायोलॉजिस्ट होता है वो शायद नहीं कर सकता, ठीक है। तो वंस इफ वी टेल यू कि ये फंजाई की ये फीचर्स होते हैं माइक्रो अंडर माइक्रोस्कोप या ऑन द प्लेट, बैक्टीरिया के ये होते हैं, आफ्टर दैट यू कैन रिकॉग्नाइज, राइट। तो ये लेकिन एक जो लेमैन है, जो बिल्कुल अनपढ़ बंदा है, वो गाय और भैंस में डिफरेंस कर सकता है वो, ठीक है, क्योंकि वो बड़े हैं और वो क्लियरली उनके बीच में डिफरेंसेस आपको नज़र आ रहे हैं। तो मोलेक्युलर फाइलोजेनेटिक्स का ये फ़ायदा है कि अगर आप वो बहुत थोड़ा मटेरियल मिलता है, बायोलॉजिकल सोर्स मिलता है, इवन जैसे मैंने बोला कल, मैंने आपको एग्जांपल दी कि
क्रेटर जो है ना वो हुआ, इम्पैक्ट हुआ मीटोराइट, तो वहाँ पर जो लाइफ थी वो डेड हो गई बीच में. तो स्टिल यू कैन एक्सट्रैक्ट द डीएनए फ्रॉम दैट सॉयल, राइट? यू कैन एक्सट्रैक्ट द डीएनए फ्रॉम द आइस, यू कैन एक्सट्रैक्ट द डीएनए फ्रॉम मेनी इन्वायरमेंटल सैंपल्स. तो द डीएनए सीक्वेंसिंग मेटाजीनोमिक्स हम उसको कहते हैं कि यू एक्सट्रैक्ट ऑल द डीएनए व्हिच कंटेन्स सेवरल जीनोम्स. ओके, दैट्स व्हाई वी कॉल इट मेटाजीनोम. तो अब उसको सीक्वेंसिंग करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि यहाँ कौन कौन सी स्पीशीज जो थी वो डोमिनेट थी. ठीक है, ये इस चीज़ को हम डिटेल में आगे जाके देखेंगे. ठीक है, तो इस यूजिंग द मोलेकुलर आई मीन डीएनए और प्रोटीन सीक्वेंसेस टू डू द सिस्टमैटिक्स इज कॉल्ड मोलेकुलर फाइलोजेनेटिक्स. ओके, अब क्लासिफिकेशन व्हेन स्पेशली व्हेन डेड आर इंक्लूडेड, जो कि एवोल्यूशनरी बायोलॉजिस्ट चाहता है हम बात करें कि वो ईजी नहीं है. तो इसलिए हम जब कंपेरिजन करते हैं तो वी मेक कंपेरिजन ऑन मैनी डिफरेंट बेसिस. फॉर एग्जाम्पल, मॉर्फोलॉजिकल, एम्ब्रियोलॉजिकल, बिहेवियरल, physiological, biochemical, genetic, chromosomal, many things, right? This is called systematic. That's how we do it. Achha. Phylogenetics mein ek kism ki jo, I mean, based on the information jo maine peeche baat ki, ke different sources se information hai, uski baniyad par jab hum ek tree banate hain, phylogenetic tree, तो डिफरेंट उसके वेज हैं. एक वे हम उसे कहते हैं क्लेडिस्टिक्स. ये जो आप इस वक्त ट्री देख रहे हैं इसकी शेप पे नहीं आपने जाना, शेप्स इसकी बहुत सारी हो सकती हैं, लेकिन इसका जो प्रिंसिपल है वो आपने फॉलो करना है. प्रिंसिपल ये कि जब भी कोई एवोल्यूशनरी इवेंट होता है उससे हम एक ब्रांच निकालते हैं. फॉर एग्जांपल, यहाँ पर आप देखें कि वर्टिब्रेट जो है, अब वर्टिब्रेट से आई मीन आफ्टर सम टाइम एक आप देख रहे हैं कि दो ब्रांचेस निकल रही हैं, एक बोनी स्केलेटन की तरफ जा रहा है और एक शार्क्स की तरफ जा रहा है. तो वो जो एक पॉइंट है ना जहाँ पर ये वाई सा बन रहा है, डाइकोटोमस हो रहा है, उस पॉइंट को हम कहते हैं एवोल्यूशनरी इवेंट. एक्चुअली दैट एवोल्यूशनरी इवेंट इज रिप्रेजेंटेड बाय दिस नोड, बाय दिस पॉइंट, राइट? अच्छा, एवोल्यूशनरी इवेंट हम इसको किसको कहते हैं? एवोल्यूशनरी इवेंट हम इसको कहते हैं कि फॉर एग्जांपल एक ऑर्गेनिज्म का ग्रुप वहाँ पे रह रहा था, फॉर वन और अनदर रीजंस उनमें स्पीसिएशन हुई. स्पीसिएशन कैसे होती है, अब देखेंगे. वन वर्ड के स्पीसिएशन हुई, इसको एक्सप्लेन करने के लिए मैंने आपको पीछे बहुत लंबे लंबे भाषण दिए हुए हैं कि स्पीसिएशन कैसे होती है, व्हाट फैक्टर्स कास्ट वन स्पीशी टू आई मीन ओरिजिनेट मोर स्पीशीज, स्पीसिएशन कैसे होती है. ठीक है, वो आपने पीछे पढ़ा हुआ है. ओके, हम अगर बिल्कुल सिंपल अल्फाज में बहुत ही ब्रीफली इसकी बात करें तो क्या होता है, पीछे हमने बहुत सारे रीजंस पढ़ी थी कि फॉर वन और अनदर रीजंस होते हैं वो रिप्रोडक्टिवली आइसोलेट हो जाते हैं. तो वन फैक्टर ऑफ स्पीसिएशन इज बिकमिंग रिप्रोडक्टिवली आइसोलेटेड. अब जब रिप्रोडक्टिवली आइसोलेट हो जाते हैं तो उनके अंदर जो रेप्लिकेशन और नेक्स्ट जनरेशन के अंदर म्यूटेशंस आ रही होती हैं, वो म्यूटेशंस उनके अंदर एक्यूमुलेट होती रहती हैं. ठीक है, अब ये जो दो ऑर्गेनिज्म रिप्रोडक्टिव आइसोलेट हुए थे, फॉर एग्जाम्पल अगर इस साथ में इसके कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट भी शामिल हो गया और वन ऑफ देम मूव टू द hotter part of the world and other moves to the colder part of the world, तो वहाँ पर भी इनके अंदर mutations आ रही होंगी randomly. तो उन mutations के नतीजे में जो उस environment को suit करेगा वो वहाँ select हो जाएगा. तो वो hot environment को जो चीज़ suit करे है वो ज़्यादा cold को तो suit नहीं करेगी. For example, cold में रहने वाले जो हैं उनमें जो different तरह के होंगे उसमें जिनके अंदर fur ज़्यादा strong पैदा होगी, जिनके skin के अंदर lipid layer ज़्यादा मोटी होगी. ओके, तो अब जब उसके हिसाब से फिर उनकी फूड भी डिफरेंट होती चली जाएगी, क्योंकि कोल्ड एनवायरनमेंट की फूड और होगी, हॉट एनवायरनमेंट की फूड और होगी, क्योंकि वो प्लांट्स दूसरे ऑर्गेनिज्म भी तो उसी तरह म्यूटेट हो रहे हैं और फिर सिलेक्ट हो रहे हैं ना जनरेशन आफ्टर जनरेशन. तो उससे फिर हमने पीछे ये भी देखा था, हमने वो जो प्रोफेसर डायोडेन के एक्सपेरिमेंट के फूड से भी डिफरेंट हो जाता है. फिर हमने एक्वेरियम में फिश को देखा था कि उनके बिहेवियर डिफरेंट हो जाते हैं, हमने लिजर्ड की एग्जांपल देखी थी. तो बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं जो उनको डिफरेंट कर देते हैं. तो जब स्पीसिएशन होती है, एक दो स्पीशीज की शुरुआत हो रही होती है, तो उसको हम कहते हैं एवोल्यूशनरी इवेंट. और हमने आपको बताया था कि जो एवोल्यूशनरी इवेंट होता है इट टेक्स लॉन्ग टाइम, ओके, थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स इवन मोर. अब और उसमें जो इन बिटवीन स्पेसेस प्लेस होती हैं, जब वो स्पीशीज जब तक एस्टेब्लिश्ड होकर अपना नंबर नहीं बढ़ा रही होती, उसका हमें नहीं मिलती इन्फॉर्मेशन, क्योंकि उस दौरान वो इतनी थोड़ी होती हैं कि हम उसको पता नहीं होता हमें कि एक स्पीशी एग्जिस्ट करती है. तो जब वो एस्टैब्लिश होकर सामने आती है एक बड़े नंबर के तौर पर, तब हमें पता चलता है कि एक स्पीशी है. तो हम कहते हैं द एवोल्यूशनरी इवेंट हैज़ हैपेंड. तो वो जो एवोल्यूशनरी इवेंट है, दैट इवेंट इज रिप्रेजेंटेड बाय दिस नोड, दिस पॉइंट ऑन दिस ट्री. तो एवरी एवोल्यूशनरी इवेंट इज रिप्रेजेंटेड बाय अ डाइकोटमस ब्रांच. तो इस ट्री को आप अगर देखें तो पहले जो आप देख लीजिए कि सिर्फ वर्टिब्रेट थे, ठीक है, मीन्स उनके अंदर वर्टिब्रल कॉलम था बस.
तो वर्टिब्रल कॉलम के बाद बोनी स्केलेटन डेवलप हुआ, ठीक है। तो बोनी स्केलेटन वाले जो ऑर्गेनिजम्स थे फिर वो यानी कि जो ये रे फिन फिश आप देख रहे हैं फिश की तरफ गए और फिर फोर लिम्स आ गई उनके अंदर, यानी आगे जाके तो एवोल्यूशनरी इवेंट था। जो फोर लिम्स वाले थे फिर उनके अंदर और डिफरेंसेस आया तो वो आगे एम्फीबियंस और एमनियोटिक एग वाले बन गए। फिर उनके आगे हेयर्स डेवलप हुए तो आगे डिफरेंट मतलब यानी जो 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 स्पीशीज आगे हैं उनके अंदर जो जो चेंजेस आती जा रही हैं, ओके। तो इस तरह से हम हर एवोल्यूशनरी इवेंट को इस ट्री पे, ओके। ये जो ट्री है ये इट्स नॉट वेरी यूजफुल फॉर द एवोल्यूशनरी बायोलॉजिस्ट। इट इज़ टेलिंग अस दैट डिफरेंट एवोल्यूशनरी इवेंट्स हैव हैपेंड और वो उनके नतीजे में, आई मीन इट्स बहुत जनरल इंफॉर्मेशन दे रहा है ये वाला ट्री, राइट। ये शायद लोगों को बहुत पहले पता था कैसे हुआ, लेकिन ये ट्री जो है हमें बिल्कुल ये इन्फॉर्मेशन नहीं दे रहा कि ये कौन सा इवेंट कब हुआ था। फॉर एग्जांपल अगर हम ये फिश हमने फिश से वर्टिब्रेट से बात शुरू की है तो मैंने आपको बताया कि ये जो स्टोरी है मेरी जो आज की स्टार्ट वाली स्लाइड थी उस पर भी मैंने लिखा हुआ था कि ये 600 मिलियन ईयर लॉन्ग स्टोरी है ऑलमोस्ट, क्योंकि जो कम्प्लेक्स ऑर्गेनिजम्स थे वो अराउंड 600 मिलियन ईयर्स पहले स्टार्ट हुए थे डेवलप होना, एवॉल्व होना, ठीक है। तो अब 600 मिलियन ईयर में ये बोनी स्केलेटन फोर लिम्स एमनियोटिक एग ये फीचर्स कब आए थे? 1 मिलियन ईयर अगो, 100 मिलियन ईयर्स अगो, 250 मिलियन। दिस ट्री इज नॉट टेलिंग अस द टाइम ऑफ द एवोल्यूशनरी इवेंट। सो ऐसा ट्री जो हमें एवोल्यूशनरी इवेंट का टाइम नहीं बताता, रिलेशनशिप बता रहा है कि कौन इसमें कैसे चला लेकिन उसका टाइम नहीं बता रहा, तो इसको हम कहते हैं क्लेडिस्टिक्स और इस ट्री को हम कहते हैं क्लेटोग्राम। और भी ट्रीज हैं वो हम आगे जाके अगले लेक्चर्स में देखेंगे कि वो कैसे होते हैं, ठीक है। तो क्लेडिस्टिक्स को हम कैसे डिफाइन करते हैं कि ईच एवोल्यूशनरी इवेंट, आई मीन देयर इज अ ट्री इन विच ईच एवोल्यूशनरी इवेंट इज रिप्रेजेंटेड बाय अ डायकोटोमस ब्रांच, कि जिसमें हर दो फिर आगे सिस्टर टैक्सा बनेंगे, राइट। तो जैसे अगर हम स्पीशीज टैक्सा से मुराद कोई भी टैक्सोनॉमिक ग्रुप हो सकता है, मैंने बोला फॉर एग्जांपल अगर हम स्पीशीज की बात करें तो एक स्पीशी इवॉल्व होकर जब दो स्पीशीज बनाते हैं तो हम कहते हैं कि दो सिस्टर टैक्सा बन गए, फिर उसके आगे वो जो दोनों हैं आगे फिर दो सिस्टर टैक्सा बनाएंगे। ये भी हो सकता है वो एक्सटिंक्ट हो जाएं, एक उसमें से आगे ना चले दूसरा आगे चले, ठीक है, डिपेंडिंग अपॉन दी सिचुएशन, कंडीशंस, म्यूटेशंस, नेचुरल सिलेक्शंस, फूड हैबिट्स एंड एनवायरमेंटल फैक्टर्स, उसकी डिपेंड करेगा उसको, ओके ओके। ये जो ट्री आप देख रहे हैं ये भी क्लेडोग्राम ही है, बिल्कुल वही वाला है पीछे, तो इसकी शेप यहाँ पर डिफरेंट है। अगेन वहाँ पर हमने और तरह से शेप बनाई थी, तो मैंने आपको बताया था इसकी शेप पे हमने जाना। इसका प्रिंसिपल ये है कि पहले वर्टिब्रेट थे, जो रेड लाइन आप देख रहे हैं कि वो वर्टिब्रेट थी, उसके बाद एवोल्यूशनरी इवेंट होता है और दो तरह के ऑर्गेनिजम्स बनने, एक बोनी स्केलेटन वाले और एक वो शार्क्स की तरफ चले गए। बोनी स्केलेटन फिर आगे फिर एवोल्यूशनरी इवेंट्स हो रहा है फोर लिम्स, और फिर फोर लिम्स वाले देखें आगे कितनी किस्म के बन गए। फोर लिम्स में ये सारे फोर लिम्स वाले मतलब क्रोकोडाइल्स, रोडेंट्स, प्री प्राइमेट्स और एम्फीबियंस, दे ऑल हैव फोर लिम्स, लिम्स, राइट। तो फोर लिम्स से फिर आगे उनकी आगे डिफरेंट तरह के कैरेक्टर चलते जा रहे हैं, ठीक है। तो इसमें जो ये मैंने एक ब्लू बॉक्स लगाया हुआ है जिसमें डायनासोर, बर्ड्स और क्रोकोडाइल्स हैं, तो ये जो एक वाई शेप, एक डायकोटोमस ब्रांच, ऐसे हम कहते हैं क्लैड, वन क्लैड। तो जो दो ग्रुप्स एक ही क्लैड के ऊपर हैं, जैसे डायनासोर्स, बर्ड्स एंड क्रोकोडाइल्स आर ऑन द सेम क्लैड, रोडेंट्स, रैबिट्स एंड प्रीमेट्स आर ऑन द सेम क्लैड, तो इट मीन्स दे आर क्लोजली रिलेटेड टू ईच अदर, ठीक है। अब थोड़ा सा बेस में जाएं, आई मीन दिस इन्फॉर्मेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट टू लर्न द फ्यूचर थिंग्स फॉर यू। अब देखें कि जो क्रोकोडाइल्स और डायनासोर का जो वाई है जो डायकोटोमस ब्रांच है, और प्राइमेट्स और रोडेंट्स का जो वाई है जो डायकोटोमस ब्रांच है, उसकी बेस पर क्या है कि दे ऑल, आई मीन ऑल दीज फोर टेक्सा, दे हैव एमनियोटिक एग, दे प्रोड्यूस। तो ये भी एक पीछे नहीं, और पीछे चले जाएंगे टाइम में हम, अब कितना टाइम है ये नहीं हमें पता चल रहा, लेकिन हमें पता चल रहा है कि पीछे जाके उनके जो एंसेस्टर थे उनके अंदर ये थी, ठीक है। तो ये एक पिछला जो है वो हमें स्टेज बता रही है, ठीक है। तो ऐसे हम पीछे चले जाते जाते, ठीक है। तो इसको हम एक क्लैड बोलते हैं, और दिस ट्री इज क्लैडोग्राम। और इस ट्री की खूबी क्या, इट इज़ टेलिंग अस लिटिल वेरी ब्रीफ रिलेशनशिप, और इसकी खामी क्या, डिटेल रिलेशनशिप नहीं बता रहा और टाइम नहीं बता रहा एवोल्यूशनरी इवेंट कब हुआ, हुआ है कब हुआ ये नहीं पता चल रहा इससे। एंड दैट इज़ द डिफिकल्ट पार्ट, दैट इज़ द मोर डिफिकल्ट पार्ट, कि कब हुआ था वो एवोल्यूशनरी इवेंट, राइट। बिकॉज डेड डोंट टॉक, एक्चुअली दे डू, ओके, बट लैंग्वेज इज डिफरेंट हियर। दैट लैंग्वेज इज व्हाट, व्हाट इज दैट लैंग्वेज बाय द वे, डिडंट हियर यू, यस, yes, some of you have reached to the point.
That language is what? Their DNA, their protein sequence, their anatomy, their physiology. That tells us the story, right? Oh, it's a very long story and difficult to write. But anyway, humans are the smartest species of the earth, and we can do that, I believe. Okay. तो जो मॉडर्न फाइलोजेनेटिक ट्री है आजकल जो हम ये वही वाला ट्री आप दोबारा देख रहे हैं, इट इज़ बेस्ड ऑन दी क्लैडिस्टिक्स, राइट? ओके, अब मैं जैसे मैं आपको बता रहा था कि इस क्लैड में हमें अगेन जो एक वाई है डायनासोर और क्रोकोडाइल्स वाला, और दूसरा वाई आप देख रहे हैं रोडेंट्स और प्रीमेट्स वाला, तो इनको हम कहते हैं डिफरेंट, आई मीन दे आर ऑन द सेम क्लैड, बट जो डायनासोर बर्ड्स हैं क्रोकोडाइल्स हैं वो सेम क्लैड है, रोडेंट्स और प्रीमेट्स आर सेम क्लैड्स, बट दे आर different phyletic groups. अब वो different phyletic groups कौन से होते हैं? These are very important terms which you need to understand to interpret the tree. If you look at the tree, I mean studying a book or a paper, तो related to the phylogenetics, तो आप उसको interpret कैसे करनी है, और जब आप अपना tree construct करेंगे, draw करेंगे, तो उसकी interpretation कैसे करेंगे, इसलिए ये terms आपको understand करना ज़रूरी है. Okay, ये दो terms, तीन terms हैं यहाँ पर, हम उसको कहते हैं कि ये पिछले ट्री को ज़रा देखें, तकरीबन वही है यहाँ पे ड्रा किया हुआ है. इसमें देखें जो डी ई है और जी एच है, जी एच का एंसेस्टर था एफ और डी ई का एंसेस्टर था सी, और सी और एफ दोनों का एंसेस्टर था बी. मींस दे ऑल हैव इवॉल्व फ्रॉम एन एंसेस्टर बी. वी नो दिस. आई मीन जो फिगर ए है इसमें, इसे हम कहते हैं मोनोफाइलेटिक ग्रुप, राइट? अब टेक्सॉन बी, फिगर बी में देखें जो ई और जी है, जी का एंसेस्टर और था, ई का एंसेस्टर और था, तो व्हेन यू कंपेयर ई विद जी यू विल से कि दे आर पॉलीफाइलेटिक. फाइलेटिक ये जो लीनिएज चल रही है ना कि बी से एफ और एफ से जी और फिर बी से सी और सी से ई, तो ये इसको हम कहते हैं लीनिएज, या इसको हम कहते हैं फाइलेटिक लीनिएज, राइट? तो ये पॉलीफाइलेटिक है, मीन्स दे केम फ्रॉम ओके डिफरेंट ग्रुप्स. अब एफ और सी का एंसेस्टर चूंकि बी है इसलिए दे आर मोनोफाइलेटिक. जी और ई का एंसेस्टर फॉरन से, मतलब पीछे आप पिछले इंसेस्टर पे जाएं जो नॉन इंसेस्टर है वो सेम नहीं है, इसलिए हम उसे कहते हैं पॉलीफाइलेटिक, राइट? और एक दूसरी चीज़ चल रही है, इनके जो ए है, ए से बी निकला और ए से ही आई निकला सी फिगर में. अब आई से आगे फिर जे और के निकले. अब जे और के, एफ और जी और डी और ई के पैरालेल चल रहे थे, तो इसलिए हम कहते हैं उसे पैरालेल फाइलेटिक ग्रुप. पीछे काफ़ी लॉन्ग अगो जाएंगे तो उन सब का एंसेस्टर सेम ही है, ठीक है? लेकिन हमें जब हम फाइलोजनी करते हैं तो हम एकदम लास्ट यूनिवर्सल कॉमन एंसेस्टर पे नहीं जा सकते. हम पता है हम सब का लास्ट यूनिवर्सल कॉमन एंसेस्टर एक ही है, लेकिन फाइलोजेनेटिक ट्री में हमें बताना है कि जो इस वक्त स्पीशी एग्जिस्ट करती हैं इनका पीछे एंसेस्टर कौन था, और उनका पीछे एंसेस्टर कौन था, और उनका पीछे कौन था. तो ऐसे हमने स्लोली जाना है. और दूसरी बात, सिर्फ एक तो रिलेशनशिप इस्टेब्लिश करना है, और दूसरा कब हुआ था ये एवोल्यूशनरी इवेंट, कब हुआ था ये जो जे और के हैं ये आई से कब इवॉल्व हुए थे, आई में जो स्पीसिएशन हुई थी आगे, या ये अलहदा दो जीनस हैं, या ये जो अलहदा दो फैमिलीज हैं, क्योंकि ये टेक्सोनिक ग्रुप हैं, हमें यहाँ नहीं पता चल रहा कि ये स्पीशीज हैं या टेक्सोनिक ग्रुप्स हैं, ये डिफरेंट, तो वो कब हुए थे इवॉल्व, ठीक है? तो ये हम इसको हम कहते हैं कि ये डिफरेंट फाइलेटिक ग्रुप्स हैं, राइट? तो लेक्चर 18 पर हम यहाँ पे रुकते हैं, टाइम इज़ ओवर. तो अब हम आगे फिर लेक्चर 19 में देखेंगे कि वी नीड टू अंडरस्टैंड मोर टर्म्स अबाउट द फाइलोजेनेटिक ट्री, देन वी स्टार्ट ट्रेसिंग द फाइलोजेनेटिक ट्री. तो आज हमने सीखा कि डिफरेंट सोर्सेज ऑफ इंफॉर्मेशन हैं, ठीक है? उसमें और बहुत सारी हमने टर्म्स देखी ट्रीज के बारे में फाइलोजेनेटिक, ताकि जो हमारी इंटरप्रिटेशन और ट्री ड्राइंग में हमें हेल्प करेंगे, ठीक है? थैंक यू वेरी मच, हैव अ गुड डे.